हेलो गाइस, हमारे पास में एक नया आर्टिकल आया है। इसकी फ्रंट लेंथ आपको 19 इंच मिल जाएगी और इसकी जो ब्रेथ है वो है 16 इंच और इसकी जो स्लीव्स की लेंथ है वो है 18 इंच। और ये इतना फिटिंग का भी नहीं है, थोड़ा थोड़ा स्ट्रेचेबल भी है। अगर आपको ये कार्डिगन पसंद आया तो आप अपनी कलर और साइज़ के अकॉर्डिंग हमें सेंड कर सकते हैं व्हाट्सएप पे। हम आपको नया पीस बनाकर प्रोवाइड करवा देंगे और समर्स पे इस पे डिस्काउंट में मिलेगा। थैंक यू।